अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स आज हम बनाने जा रहे हैं राजस्थानी चिकन करी ये बनकर बहुत ही मज़ेदार तैयार होती है इंशाल्लाह आप इसे घर पर बनाएंगे तो आपके घर वालों को ये बहुत पसंद आएगी और वो आपकी तारीफ़ करेंगे और उंगलियाँ चाटते रह जाएंगे चिकन करी के लिए हमने ले लिया है चिकन आधा किलो आप बोनलेस भी ले सकते हैं मैंने हड्डियों के साथ ही लिया है दही ली है मैंने आधा कप और आधा आधा चम्मच मैंने ले लिया है पिसा हुआ लहसुन अदरक एक बाउल में मैंने सारा चिकन डाल लिया है अब इसमें मैं डाल दूंगी आधा कप दही और लसन अदरक इन तीनों चीज़ों को मैं अच्छी तरह से गोश्त में मिक्स कर लूँगी और तकरीबन आधे घंटे के लिए हम अपना गोश्त छोड़ देंगे ताकि हमारा लहसुन अदरक अच्छी तरीके से इसमें रच जाए बाकी मसालों में तेजपात हमने लिया है एक जीरा लिया है हमने आधा चम्मच चार अदद हमने लौंग ली है और चार अदद ही हमने इलायची ले ली है मसालों में लिया है हमने एक चम्मच भर के लाल मिर्च का पिसी हुई आधा चम्मच हमने लिया है पिसा हुआ धनिया और आधा चम्मच ही हमने घर का पिसा हुआ गरम मसाला लिया है और आधा चम्मच ही हमने लिया है नमक तेल हमने लिया है आधा कप तीन अदद हमने टमाटर लिए हैं दो प्याज लिए हैं हमने मीडियम साइज़ के हरा धनिया और हरी मिर्च हमने गार्निशिंग के लिए काट ली है आधे घंटे के बाद हमारा चिकन मेरीनेट हो गया है हल्की आँच पर हमने एक पैन रख दिया है इसमें सबसे पहले हम डालेंगे अपना तेल तेल को हमने बहुत ज़्यादा गरम नहीं करना है नीम गरम तेल में ही हमने अपने गरम मसाले डाल देने हैं देखें जी तेज़पात इलायची लौंग और जीरा हमने इसमें डाल दिया है इसे हम भून लेंगे अच्छे तरीके से दो से तीन मिनट ये देखें जी अच्छे तरीके से भुन गए हैं ये अब डाल देंगे हम अपने इसमें प्याज प्याज को हम अच्छे तरीके से ब्राउन कर लेंगे ये देखें जी हमारी प्याज ब्राउन हो चुकी है अब डालेंगे हम अपने टमाटर इसके अंदर टमाटर हल्के हल्के से इसमें मिक्स हो जाएंगे तो हम फिर अपने मसाले इसमें डालेंगे धनिया गरम मसाला मिर्ची और नमक इसमें डाल देंगे और अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे टमाटरों का पेस्ट अच्छे तरीके से रेडी हो जाएगा तो फिर हम इसमें अपना चिकन डालेंगे टमाटर गलाने के लिए थोड़ा सा पानी हम इसमें ऐड करेंगे और अपने पैन को ढक कर रख देंगे एक से दो मिनट के लिए ताकि हमारा पेस्ट तैयार हो जाए ये देखें जी हमारा पेस्ट तैयार हो चुका है बिल्कुल रेडी है अब इसके अंदर हम अपना चिकन डाल देंगे और अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे और इसको ढककर हल्की आंच पर हम रख देंगे तकरीबन दस मिनट के लिए ताकि हमारा चिकन गल जाए ये देखें जी दस मिनट के बाद दही ने पानी छोड़ दिया है अब हम इस पानी को खुश करेंगे ये देखें पानी खुश्क हो गया है चार से पाँच मिनट में और बहुत ही बेहतरीन बेहतरीन खुशबू आ रही है माशाल्लाह आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा और बताइएगा कि कैसी बनी है बहुत ही उमदा अब हम इसे करेंगे डिश आउट और गार्निशिंग करेंगे इसके ऊपर ये देखें जी हमारी चिकन कड़ी बनकर रेडी है बहुत ही बेहतरीन खुशबू आ रही है ये देखें हमारा गोश्त भी बिल्कुल गल गया है अब हम इसके ऊपर डालेंगे हरा धनिया और हरी मिर्ची ताकि इसका टेस्ट मजीद डेवलप हो जाए और खाने में बहुत ही ज़्यादा मजा और जायका आए अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आइकन के बटन को हिट कर दें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले और लाइक और कमेंट करना मत भूलिएगा